पाठ छः सुबह प्रसंग कथा सौ प्रथम विकल्पों आपला है रेशमा अब खाली जगह साल की लड़की है ग्यारह रेशमा की माँ क्या बनाना चाहती थी लड्डू माँ को रेशमा की आवाज में क्या महसूस हुआ दृढ़ता रेशमा बाज़ार से गोलू के लिए क्या लाई टॉफ़ी रेशमा किसके साथ फुलझड़िया जुड़ा रही थी दादा दादी पांच साल की उम्र में रेशमा को क्या हो गया था पोलियो चलो ना पास खाली जगह ओह मैं तो एकदम भुलक्कड़ हो गई हूँ रेशमा किसी पर निर्भर नहीं रहती रहना चाहती रेशमा को दूध का मेवे वाला दलिया बहुत अच्छा लगा रेशमा के दादा दादी बहुत बुजुर्ग थे पटाखों के शोर में रेशमा की आवाज़ दब गई चलो बच्चे सही वाक्यांश चुनकर वाक्यों को पूर्ण कीजिए रेशमा ने सोचा जरूर आज कोई खास बात है क्योंकि ब साजो जवाब આવશે घर के सभी लोग साफ सफाई में व्यस्त थे रेशमा के पांव बेजान हो गए थे क्योंकि उसको पोलिया हो गया था रसोई घर फिर से चमचमाने लगा क्योंकि वहां प्रत्येक वस्तु साफ करके व्यवस्थित ढंग से रखी गई थी रेशमा सबकी आँखों का तारा है क्योंकि वह बहुत जिंदा दिल परिश्रमी और हिम्मत वाली लड़की है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्यों में लिखिए दीपावली के त्यौहार का अच्छी तरह आनंद लेने के लिए क्या जरूरी है दीपावली का त्यौहार का आनंद लेने के लिए घर की सफाई पहले कर लेनी चाहिए रेशमा ने माँ से क्या शिकायत की रेशमा ने शिकायत की कि घर की साफ सफाई का कोई काम उसे क्यों नहीं सौंपा गया रेशमा की माँ क्यों परेशान थी बाजार से जरूरी सामान लाने वाला घर पर कोई नहीं था इसलिए रेशमा की माँ परेशान थी दीपावली का त्यौहार किस खुशी में मनाया जाता है इस दिन श्री राम रावण को पराजित करके अयोध्या लौटे थे इसलिए मनाया जाता है सब ने रेशमा की पीठ क्यों थपथपाई रेशमा ने अपनी सूझबूझ से अपने भाई को पटाखे से झलने से बचाया इसलिए पीठ थपथपाई थप गोलू को हमेशा क्या याद रहेगा गोलू को वह धक्का याद रहेगा जो उसे पटाखे से बचाने के लिए रेशमा ने दिया था रेशमा अपना जीवन किस तरह जी रही है रेशमा जिंदा दिली और परिश्रम से अपना जीवन जी रही है रेशमा हर सुबह अपने काम में कैसे जुट जाती है रेशमा हर सुबह नए इरादे के साथ अपने काम में जुट जाती है माँ ने रेशमा को बाजार क्यों भेजा लड्डू बनाने के लिए कुछ सामान खरीदने के लिए माँ ने रेशमा को बाजार भेजा रेशमा ने गोलू को धक्का क्यों मारा गोलू को पटाखे से बचाने के लिए रेशमा ने उसे धक्का मारा चलो निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए सुबह से घर के सभी लोग सफाई क्यों कर रहे थे दीपावली का त्यौहार निकट था त्यौहार से पहले ही सब घरों में साफ़ सफाई होने लगती है इसलिए सुबह से घर के सभी लोग सफाई कर रहे थे रेशमा को घर की सफाई में क्यों नहीं लगाया गया होगा रेशमा जब पाँच साल की थी तब उसे पोलियो हो गया था उसके दोनों पैर पोलियोग्रस्त थे इसे शारीरिक कमी के कारण उसे घर की सफाई में नहीं लगाया गया होगा रेशमा ने अपनी माँ के काम में किस तरह मदद की रेशमा ने पहिएदार कुर्सी पर बैठे बैठे अलमारी के बर्तन और डिब्बे साफ कर दिए उसने डिब्बों पर लेबल लगाए और माँ को देती गई और माँ उसे रखती गई रेशमा की जिंदा दिली विषय पर संक्षिप्त में लिखिए रेशमा को पोलियो हुआ था फिर भी उसका काम वो स्वयं करती थी वह दूसरे के काम में भी हाथ बटाती थी अपनी पहिएदार कुर्सी पर बैठकर वह बाज़ार से सामान भी ले आती है निम्नलिखित मुहावरे के अर्थ लिखकर वाक्य प्रयोग कीजिए जान आना आनाके चेतना आना ठंडा पानी पिया तब जान में जान आई आंखों का तारा होना इत के बहुत प्यारा होना मैं मेरे पापा की आंखों का तारा हूँ आवाज देना इलेक्टि पुकारना माँ ने खाने के लिए बेटे को आवाज दी हाथ बटाना काम में मदद करना मैं अपनी माँ के काम में हाथ बटाता हूँ मग्न हो जाना तल्लीन हो जाना मुकेश खेल में मग्न हो गया पीठ थपथपाना, शाबाशी देना मुझे स्पर्धा में इनाम मिलने पर दादी ने मेरी पीठ थपथपाई, निम्नलिखित शब्दों का वाक्य प्रयोग कीजिए मंडराना आकाश में काले बादल मंडराने लगे बाधा हमारे रास्ते में कहीं बाधाएं आई उत्सुकता मुझे मेला देखने की बड़ी उत्सुकता है दृढ़ता व्यायाम से शरीर में दृढ़ता आती है बुजुर्ग हमें बुजुर्गों की सेवा करनी चाहिए व्यस्त सब अपने अपने काम में व्यस्त है निम्नलिखित वाक्यों में से विशेषण छाटिए आसमान में काले काले बादल छाए गए हुए तो बादल कैसे तो के काले काले ऊंचे पेड़ पर सुंदर फल लगे है तो के ऊंचे ऊँचे सफेद बकरी हरी घास खा रही थी बकरी सफेद घास हरी सफेद और हरी दोनों छोटा बच्चा फिसल गया छोटा कक्षा में दस लड़कियां बैठी है दस कुत्ता वफादार प्राणी है वफादार चलो निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश के क्रम में लिखिए सौथी पहला अंगूर आकाश तूफान निर्दोष भूकंप मरीज मेहनत लंबी श्रेष्ठ और सुंदर अंत चैप्टर आ चैप्टर पूरु थैंक यू